एक ऐसी जगह जहां बादल सिर्फ आसमान पर नहीं बल्कि ज़मीन पर भी चलते हैं। एक ऐसी जगह जहां नेचर और इंसान एक साथ मिलकर रहते हैं। एक ऐसी जगह जिसके हर एक कोने पर एक खूबसूरत वाटरफॉल है। एक ऐसी जगह जहां दुनिया में सबसे ज़्यादा बारिश होती है। बस ऐसी ही कुछ जगह हैं हमारे इंडिया के खूबसूरत मेघालय में।